Hello friends, today we'll study about group formation and functions, yani ki samuh gathan aur uske karya. In the last video we discussed five functions. Ek baar se hum we revise the what are the basic function of a group. The central function of a group is to satisfy needs of its members, and different groups satisfy different needs. Groups are social units which provide appropriate space for gratifying desires that remain unfulfilled elsewhere. Now, एक बार इसके ऊपर हिंदी में देखिए क्या क्या जो समूह होते हैं उसके मुख्य प्रकार क्या होता है. किसी भी समूह का मुख्य कार्य अपने सदस्य यानी उस समूह के जो सदस्य होते हैं उनकी जरूरतों को पूरा करना होता है. मुख्य बात यही है उनकी जो किसी भी प्रकार की जो जरूरतें हैं जो कहीं और पूरी नहीं हो पाती हैं उनको पूरा करने के लिए लोग अपने आप को ग्रुप से संबंधित करते हैं. विभिन्न समूह विभिन्न जरूरतों को पूरा करते हैं. ऐसी कोई बात नहीं है कि कोई एक समूह ही सभी जरूरतों को पूरा कर दे. इसीलिए इंसान ने अपने लिए अलग अलग समूह बनाए हैं और उन समूह में वो संबंधित होता है जुड़ता है और हर समूह लगभग अलग अलग जरूरतों को पूरा करता है. समूह एक प्रकार की सामाजिक इकाई होती है जो सदस्यों की इच्छाओं की संतुष्टि के लिए ऐसे उपयुक्त प्लेटफॉर्म यानी ऐसी स्थितियाँ ऐसी सिचुएशंस या प्लेटफॉर्म प्रदान कराते हैं जो कहीं और उपलब्ध नहीं होते हैं. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि किस प्रकार से समूह अपने सदस्यों को दे प्रोवाइड अ स्पेस एक यूनिक प्लेटफॉर्म और एक ऐसी स्थिति जहाँ प्रोवाइड करते हैं जहाँ पर जो सदस्य होते हैं अपने ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं और ये ज़रूरतें साइकोसोशल जरूरतें ज़्यादातर होती हैं. अब हम उनके फंक्शन पर आते हैं. वी हैड स्टडीड द फाइव फंक्शंस इन द प्रीवियस वीडियो. द मेजर फंक्शंस आर टू प्रोवाइड सिक्योरिटी वी ऑलरेडी स्टडीड, स्टेटस इंप्रूवमेंट वी ऑलरेडी स्टडीड, डेवलपमेंट ऑफ सेल्फ एस्टीम, सेटिस्फैक्शन ऑफ साइकोलॉजिकल एंड सोशल नीड्स, हेल्प्स इन गोल अचीवमेंट. दीज फाइव नीड्स और यू कॉल इट द मेजर फंक्शंस ऑफ अ ग्रुप वी ऑलरेडी स्टडीड इन प्रीवियस वीडियो. नाउ will advance further, that is will study these five needs, that is functions: provide knowledge and information, development of positive social identity, socialization of members which facilitates learning, and vetting of members qualities. ya ek bar isko hindi mein dekhiye. ye jo pehle ki panch jo functions the prakare the hum pehle wali video mein isko pad chuke hain. आज हम दोबारा से पढ़ेंगे ज्ञान और सूचना प्रदान करना, सकारात्मक सामाजिक पहचान का विकास करना, सामाजिकरण, सीखने को आसान बनाना और सदस्यों के गुणों को निखारना. नाउ लेट अस गो वन बाय वन. नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन. ग्रुप इज अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ प्रोवाइडिंग इट्स मेंबर्स अपडेटेड and continuous and latest information and knowledge. And what does knowledge information do is it broadens the view point of the members. The thinking aspect of the members gets broadened up. They gets ready to accept change and they update themselves about the what information is going on and what is the latest development in their immediate environment or far environment. That knowledge information come from the group and they provide latest and continuous information without any stoppage. The next is positive social identity. Groups are very instrumental in improving the social identity of an individual. There is a self identity. As far as the social identity is concerned, that develops from the feedback of group and its members. The members provide continuous feedback. The group provides continuous feedback that improves the social identity of the members. Next is an individual develops his or social identity by virtue of a member of the group, because membership develops a self sense of social self. I want to make it clear is when individual develops his own self, what she or he is, who she or he is. In that context, when individual joins a group, the group helps in developing social self, which is entirely different from the self.
So that social self come from the positive feedback from the group or any type of feedback from the group and other its members. When the social self develops, which helps in evolution of we feeling. This means when a social self develops, the individual identifies with the group, identifies with the norms, and in that sense, and it positively identifies with the group members. In that sense, a feeling develops that is called we feeling, which is generally found in groups. अब आप इसको हिंदी में देखिए, ज्ञान और सूचना, समूह जो है एक महत्वपूर्ण स्रोत होता है व्यक्ति को ज्ञान और सूचना प्रदान करने के लिए. समूह निरंतर नवीनतम जानकारी और ज्ञान प्रदान करके अपने सदस्यों को आधुनिकतम बनाए रखता है, जो व्यक्ति के दृष्टिकोण को विस्तृत करता है. जो ये सूचना है और ये ज्ञान है, जो व्यक्ति है उसके, जो सदस्य है उसके जो व्यू पॉइंट है, उसका दृष्टिकोण है, उसकी सोच है, उसको वो विस्तृत करता है, ब्रॉडन करता है, और व्यक्ति चेंज को एक्सेप्ट करने में रेडी होता है. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सकारात्मक सामाजिक पहचान, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. आप देखेंगे सामाजिक पहचान समूह और उसके सदस्यों की प्रतिक्रिया से विकसित होती है. जो समूह होता है और उसके सदस्य होते हैं लगातार मेंबर्स को प्रतिक्रिया देते हैं, फीडबैक देते रहते हैं, सूचनाएं देते रहते हैं, जिसके माध्यम से व्यक्ति के अंदर एक सामाजिक पहचान की विकास होता है. व्यक्ति समूह की सदस्य के आधार पर अपनी सामाजिक पहचान विकसित करता है. यानी वो जब सदस्य बनता है तब उसकी सामाजिक पहचान बनती है और उसका स्टेटस विकसित होता है, उसकी हैसियत विकसित होती है, और वो है क्या समाज में वो किसी न किसी ग्रुप के माध्यम से ही जाना जाता है. क्योंकि ऐसा क्यों होता है? क्योंकि समूह सदस्य से व्यक्ति में आत्मबोध यानी सेल्फ कॉन्सेप्ट, सेल्फ इवेल्युएशन की भावना विकसित होती है, और जो उस व्यक्ति में हम की भावना को जन्म देती है, और यही होती है व्यक्ति की सेल्फ आइडेंटिटी यानी सोशल आइडेंटिटी. द नेक्स्ट इज सोशलाइजेशन. आप देखेंगे ग्रुप इज ए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ सोशलाइजेशन. ग्रुप मेंबर्स कन्फर्म टू द वैल्यूज बाय कॉन्शियस और अनकॉन्शियस प्रेशर. द मेंबर विच जॉइंस ए ग्रुप दैट ही और शी कन्फर्म्स टू द नॉर्म्स, टू द वैल्यूज, बिलीफ्स ऑफ द ग्रुप एंड सोसाइटी, अलोंग विद सोसाइटी ऑल्सो, विच हेल्प इन पॉजिटिव सोशलाइजेशन. नेक्स्ट इज द ग्रुप फैसिलिटेट्स लर्निंग थ्रू ग्रुप एक्टिविटीज. ग्रुप ऑर्गेनाइज रेगुलर एक्टिविटीज विच आर फॉर्मल और इनफॉर्मल ऑल्सो. दैट एक्टिविटीज कैन बी सच एज डिस्कशन, देर इज अ डिस्कशन एक्टिविटी. देन आइडिया शेयरिंग, ग्रुप मेंबर सिट टूगेदर, ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन अकर्स, दे शेयर ईच अदर आइडियाज एंड दे फाइंड सोल्यूशन टू वेरियस प्रॉब्लम्स. दीज आर द वेरियस थिंग्स विच हेल्प्स इंडिविजुअल इन लर्निंग फ्रॉम द ग्रुप. दिस लर्निंग occurs by observation learning also, by conditioning also, by operant conditioning also, by reward also. When a group member achieves something, the group provide reward, they facilitate learning. This means learning also comes from the group and group members. Now next is, इसको हिंदी में देखिए एक बार, समाजीकरण. समूह के सदस्य जो होते हैं वो समूह का सदस्य बनने के नाते समाज और जो समूह होता है उसके मूल्यों को, उसके मानकों को, उसके मानदंडों को, उसकी मान्यताओं को मानते हैं, उसकी पुष्टि करते हैं. कमाल की बात इसमें यह होती है कि समूह का सदस्य बनता है व्यक्ति, लेकिन उसके प्रेशर से, उनके दोस्तों के, उसके पीयर ग्रुप के, उसके सदस्यों के प्रेशर से व्यक्ति समाज के मूल्यों को भी मानना शुरू कर देता है. क्योंकि जो समूह के जो सदस्य होते हैं उस व्यक्ति को उन मूल्यों का क्या अर्थ होता है और मूल्यों को न मानने से क्या क्या परिणाम हो सकते हैं उसको वो समझाते हैं और उनसे वो सीखता है, जिसके कारण से वो समाज और समूह के मूल्यों को आराम से मानना शुरू कर देता है. जो क्या करते हैं, मुख्य बात समाजीकरण करते हैं व्यक्ति का. इससे व्यक्ति का समाजीकरण होता है, सहज समाजीकरण होता है. नेक्स्ट देखिए आप, सीखने को सुगम बनाते हैं. समूह में कुछ गतिविधियाँ होती हैं जो समूह लगातार उन गतिविधियों को ऑर्गेनाइज करते रहते हैं, लगातार उनको कुछ ना कुछ इवेंट्स वो करते रहते हैं, जैसे चर्चा में भाग लेना, विचार साझा करना, किसी विषय पर गहन वाद विवाद प्रतियोगिता का
शुरू करना, किसी समस्या का समाधान ढूंढना, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस होते हैं, उससे क्या होता है व्यक्ति देख कर सीखता है। उसके अंदर वो समूह, देखिए आप अगर कोई व्यक्ति समूह का जो सदस्य है कोई बहुत अच्छा काम करता है तो समूह क्या करता है उसको रिवार्ड करता है, रिवार्ड करने से उसके अंदर ऑपरेंट कंडीशनिंग वाला जो कंसेप्ट है यानी कि उसके अंदर लर्निंग होती है, वो सीखता है, वो देख कर सीखता है, ऑब्जर्वेशन लर्निंग होती है। कई बार समूह के सदस्य उसके लिए रोल मॉडल हो जाते हैं, यानी कि व्यक्ति जो है समूह से बहुत कुछ सीखता है। नाउ द नेक्स्ट एंड द लास्ट फंक्शन ऑफ द ग्रुप इज वेटिंग ऑफ ग्रुप क्वालिटीज, यानी मेंबर्स की जो क्वालिटीज होती हैं, वेटिंग, वेटिंग मतलब पैना करना, यानी कि उनको निखार करना। ग्रुप प्रोवाइड्स अ सूटेबल प्लेटफॉर्म वेयर मेंबर्स कैन इम्प्रूव, इनहेंस एंड डेवलप देयर क्वालिटीज। फॉर एग्जाम्पल, अब ग्रुप में वट आर द क्वालिटीज विच अ मेंबर कैन इम्प्रूव इन देयर ग्रुप? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज सेल्फ कॉन्फिडेंस, देन ओरेटरी, बोलने की जो कला होती है वो, दीज आर द थिंग्स। अदर एक्टिविटीज ऑल्सो, वो बहुत सारे एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज के माध्यम से दे इम्प्रूव दीज क्वालिटीज बाय वर्च्यू ऑफ बींग अ मेंबर ऑफ अ ग्रुप। नाउ फर्स्ट टाइम एफ ए मेंबर ज्वाइंस अ ग्रुप, ही और शी हैज ए पुअर कॉन्फिडेंस, दे हैव सम एक्सपेक्टेशंस एंड अप्रीहेंशंस वट द मेंबर्स विल थिंक अबाउट देयर बिहेवियर, हाउ दे हैव टू बिहेव। फर्स्ट द इंडिविजुअल लर्न्स, फर्स्ट ऑब्जर्व्स हाउ ग्रुप मेंबर्स बिहेव एंड द ग्रुप मेंबर्स force them, these members, to speak, to act, to provide their feedback. With this continuous activities, the self-confidence, oratory, etc., other qualities also, they get improved. एक बार इसको हिंदी में देखिए, यानी सदस्यों के गुणों को निखारना। यहाँ पर ये बात हम कह रहे हैं कि व्यक्ति के अंदर गुण होते हैं, वो जब समूह को ज्वाइन करता है उस समय उन समूह के सदस्यों में के माध्यम से जो बहुत सारा एक मंच प्रदान करता है समूह, वो देखिए फिर आप एक बार देख सकते हैं, समूह सदस्यों को एक उपयुक्त मंच प्रदान करता है, यानी जो सदस्य होते हैं वो उस व्यक्ति को कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ में भाग लेने के लिए उकसाते हैं और उनको देखकर वो एक्टिविटी भाग लेता है, जिससे व्यक्ति के अंदर जो पहले से गुण विद्यमान होते हैं उनको निखारा जाता है। समूह क्या करता है, उनके गुणों को निखारता है। आप देखेंगे जब सदस्य कोई पहली बार किसी समूह को ज्वाइन करता है तो उसको एक अप्रिहेंशन होती है कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे, मैं कैसा व्यवहार कर रहा हूँ, कैसी मेरी ड्रेसिंग स्टाइल है, यहाँ पर इस समूह में मैं कैसे व्यवहार करना चाहिए। वो आते ही एकदम से बहुत कुछ बोलना शुरू नहीं करता है, एक्टिविटीज में भाग नहीं लेता है, लेकिन समय के साथ साथ जब वो सीख जाता है ग्रुप एक्टिविटीज़ की, ग्रुप के रोल निभाना सीख जाता है, वो सीखना क्या है, एक तरह उसको उसके अंदर जो गुण होते हैं उसको निखारना होता है, यानी सदस्य जो है उसके गुणों को निखारते हैं, उन्नत बनाते हैं, विकसित करते हैं। उदाहरण के लिए देखिए आत्मविश्वास, जब व्यक्ति किसी भी समूह को ज्वाइन करता है उसमें आत्मविश्वास कम होता है, वाकपटु तो देखिए बोलने की कला, और जब समय के साथ साथ धीरे धीरे उसमें वो सीखता है और अपने आत्मविश्वास, वाकपटुता, बोलने की जो कला होती है उसमें इम्प्रूव करता है, उसके एंटरटेनमेंट एक्टिविटी में भाग लेता है, अपने फीडबैक देता है, रिस्पॉन्स देता है। इस प्रकार से कोई भी सदस्य जब किसी समूह को ज्वाइन करता है और जब एक काफ़ी समय के बाद वो देखता है उसके गुणों में काफ़ी निखार आता है। डियर फ्रेंड्स, टुडे वी हैव रेड स्टडीड अबाउट क्या क्या ग्रुप फंक्शंस होते हैं, 5 हमने फंक्शंस पढ़े, कैसे कैसे ग्रुप जो है किसी व्यक्ति के अंदर क्या क्या किन गुणों को हम निखारता है, वो उसके अंदर लर्निंग होती है, ये सारे आज हमने इसमें पढ़े हैं। इफ़ एनीबॉडी हैड एनी डाउट, एनी क्रिटिकल कमेंट्स ऑल्सो, ऑल कमेंट्स आर इन्वाइटेड एंड विल ट्राई टू इम्प्रूव दैट। यू कैन सेंड योर कमेंट्स ऑन दिस वेब ईमेल verma sujit@yahoo.com। थैंक यू फ्रेंड्स, मीट यू नेक्स्ट टाइम।